मंगल भवन अमंगलहारी प्रभु जी करुणा निधान, लक्ष्मण अरु सीता सहित रामचंद्र भगवान। सतगुरु चरण में धर कर माथा, ध्यान करूं तेरा विश्व विधाता, फिर सुमिरूं मैं शारदा माता। दो सुर सरगम की है दाता, पूजू प्रथम गणेश मनाऊं, श्री राम की महिमा गाऊं, जिनका घट घट में उजियारा। राम नाम है बड़ा ही प्यारा, श्री विष्णु जी के अवतारी, माने हैं सब नर और नारी, राम नाम अमृत की धारा। जामे नहाए हो अवतारा, जपे जो राम नाम की माला, खुले मोक्ष के द्वार का ताला, मंगल हो जाए सब काम। जपो निरंतर राम का नाम, जिनके हृदय बसते राम, वो नर जाए है निज धाम। कहते ऋषि मुनि और ज्ञानी, सुनो सुनो ये अमृत वाणी, सतयुग बीत गया हुआ, त्रेता युग का वास, अधर्म बड़ा मृत्यु लोक में, कौन करेगा विनाश। नगर अयोध्या है अति पावन, श्री हरि के अति मन भावन, दशरथ राजा बड़े प्रतापी, करते सभी प्रशंसा जाती। एक दिन राजा करत विचारा, कैसे होए रघुवंश जियारा, है वैभव सब हीरे मोती, जगी नहीं पर कुल की ज्योति। गुरु वशिष्ठ को दुविधा सुनाई, गुरु जी दी जो पाए बताई, बिन सुख मुझको चिंता भारी, दुविधा मिट गुरुदेव हमारी। गुरु वशिष्ठ ने वचन उचारा, मानो राजन वचन हमारा, सिंह ऋषि को नी जो बुलाए, उनके संग में यज्ञ कराए। यज्ञ तप किया ने सबसे निराला, प्रकट हुई थी अग्नि ज्वाला, ध्यान हो तुम दशरथ महायोगी, सकल पूरण संयोगी। दिया पात्रिक खीर का और दिया वरदान, दीजो तीनों रानियों को, प्राप्त होवे संतान। प्रथम भाग कौशल्या दीना, बाद सुमित्रा कैकेयी लीना, चार पुत्र का वर है पाया, राजा रानी का मन हर्षाया। हरि कौशल्या के गर्भ में आए, राजा रानी खुशी मनाए, बदला मौसम बदली हवाएं, महकती है दसों दिशाएं। जब से प्रभु जी उदर में आए, नर नारी सब ही सुख पाए, पूजा पाठ करती महारानी, जिनकी महिमा जाए न बखानी। गुणवतीशील सुशोभित रानी, भक्ति भाव की अत्यंत ज्ञानी, संत जनों का करे सम्मान, ईश्वर का सग रखती ध्यान। गुण गाते इनका नर नारी, मात कौशल्या सबकी प्यारी, करती नित्य अन्न धन दान, सबको माने एक समान। दिन बीते घड़ियां बीती, पूरे हुए नौ मास, रघुकुल वंश में आए प्रभु, महलों में हुआ प्रकाश। तिथि नवमी मधुमास पुनीता, शुक्ल पक्ष अभिजित हरि प्रीता, मध्य दिवस आनंदित आयो, जन्म हरि दशरथ घर पायो। अवध नगर में खुशियां छाई, वर्षों बाद ये घड़ी है आई, हर्षित भये मगन महादेवा, संतन जन
देवी फूल बरसाए, जय श्री हरि हरा पर्याय, विष्णु चक्र सुदर्शन धारी, जन्म कौशल्या को अवतारी, शिशु रुधन की सुन कर वाणी, दौड़ी चली आई सब रानी, आनंदित भय अयोध्या वासी, प्रभु दर्श के सब अभिलाषी, राज महल में खुशियां छाई, उपवन में जू कली मुस्काई, अवध सजी है जैसे दुल्हन, हर्षित भय देवता जनगण, तीनों लोकों में गूंजी हरि की जय जयकार, मृत्यु लोक में आए हरि विष्णु ले अवतार, राजा ने गुरु वशिष्ठ बुलाए, नामकरण सुत का करवाए, गुरु वशिष्ठ जी ध्यान है करही, नाम चंद्र शुभ नाम है करही, कौशल्या के प्यारे राम, दशरथ राज तुलारे राम, राम ही राम बसे सबके मन, छवि मनोहर और श्यामल तन, जन्मे भरत को कैकई माता, श्री राम के अनुज वो भ्राता, सुमित्रा के लक्ष्मण शत्रुघ्न, बड़े मनोहर दशरथ नंदन, बड़े ही प्रेमी चारों भाई, बड़ी स्नेही तीनों माई, करते एक दूजे से प्यार, राजा दशरथ के सुतचार, खेल निराले खेल विधाता, देख के हर्षित कौशल्या माता, दिन दिन आयु बढ़ती जाए, चारों भ्राता शिक्षा पाए, शिक्षा दीक्षा में हुए दशरथ सुत निपुण, गुरु शिक्षा से आ गए हृदय में सब गुण, विश्वामित्र अवध चल आए, जथा राजा दशरथ को सुनाए, राम लखन दो राजकुमार, लेने आए हम तेरे दरबार, यज्ञ में विघ्न टालते दानव, दुखी हुए सब भक्त जन मानव, हमको पूरण है विश्वास, यही करे दुष्टों का विनाश, राजा ने ये सुनी ऋषिवाणी, हृदय में हो गई बड़ी अकुलानी, बहु यतन कर पाओ सुतचारी, वचन नहीं कहूं विचारी, चरण पकड़ थी राज सिधाए, गुरुवाणी मिथ्या नहीं जाए, मात पिता ने आज्ञा दीनी, राम लखन ने स्तुति कीनी, आशीर्वाद पिता का पाया, मुनिवर संग चले रघुराया, वन उपवन का देख नजारा, हर्षित भय जगत कर तारा, मुनिवर विश्वामित्र के संग आए लक्ष्मण राम, राक्षसी आए धर ताड़ का जिसका नाम, देख प्रसन्न भई राम लखन को, रोक सकी ना अपने मन को, राक्षसी की गई मती है मारी, एक बाण में वो संहारी, मुनिवर ने शुरू पाठ है कीना, धनुष धाम अब राम ने लीना, निश्चर जाग उठा महिपाला, राम ने तब मारी छनी डाला, शर सुबाहु कटक निशाचर, कटा शीश गिर थर नीचाकर, मारे असुर दिग्गज अति भारी, निर्भय किए देव मुनि सारी, यज्ञ मुनि वर पूर्ण कराया, देव ऋषि मुनि चण गुण गाया, जय जयकार तुम्हारी राम, तुमने बनाए बिगड़े काम, मार्ग पड़ी एक शिला है पाई, चरण कमल से जो टकराई, पत्थर बनी अहिल्या बाई, शाप से मुक्ति जिसने पाई,
पावन स्थान। राजा जनक ने स्वयंवर रचायो, सब राजाओं को था बुलायो, मुनिवर राम लखन को लाए। शोभा नगरी की अति पावन, सजी दुल्हन सी अति मन भावन। जय जय हे गिरिराज विभोरी, जय महेश मुख चंद्र चकोरी। श्याम वरण तब देखई सीता, मन ही मन में समाई प्रीता। नारद वचन सत्य हो माता, बैठे भूप अनंत किशोरा। ऋषि मुनि योगी रंचोरा, बैठे गुरु संग आसन राम। रावण पाणा सुर बलकारी, दानव दैत्य वीर अति भारी। शिव का धनुष कोई तोड़ न पाए, क्या कोई इस संसार में रहा न ऐसा भूप। क्या सब ही निर्बल हुए, शत्रुघ्न गया सूप। तब मुनिवर ने कहा राम को, कर डारो तुम शुभ काम को। श्रीहर ने गुरु आज्ञा पाई, राम जी धनुष उठाए। अपने गुरु का ध्यान लगाए, तोड़ा धनुष खींच के डोरी। जनक कहे राज रख ली मोरी, बैठे सारे भूप लजाए। राजा जनक जी अति हर्षाए, मगन भई अब जनक किशोरी। सुशील सुंदर सिया की भोरी, सखियों के संग आई शर्माती। कोटिक चंद्र प्रकाश लजाती, हाथों में लेकर के वरमाला। राम ने देखा रूप निराला, नजरें झुका सिया मुस्काई। हर्षित भय राम रघुराई, डाली गले में वो वरमाला। मंगल संग की बाला, धनुष टूटने की ध्वनि सुनकर परशुराम। क्रोधित होकर के मुनि आए जनकपुरी धाम। ये शिव धनुष है किसने तोड़ा, उसको नहीं जाएगा छोड़ा। जिसने किया है ये अपमान, उसके लूंगा अभी मैं प्राण। नाथ शंभु धनु भंजन हारा, होई को दास तुम्हारा। समझावत सिय राम कृपाला, धैर्य धरो अब ब्राह्मण ब्याला। बोले लखन सुनो मुनि ज्ञानी, संतन होत नहीं अभिमानी। बोले मुनि बालक वश काल, अपनी जिद्या को संभाल। कहे वचन ये सुदर्शन धारी, ईश्वर की माया हर डारी। सुनत वचन बोले ऋषि ज्ञानी, धन्य हो राम रमापति जानी। मधुर राम की सुन कर वाणी, शीतल भय मुनि अभिमानी। गए परशु दंडक बन गवनु, ब्या की हुई तैयारियां, हो रही खुशी अपार। ढोल नगाड़े बज रहे, हो रहा मंगलाचार। दूत अवध को एक पठायो, राजा दशरथ को बुलवायो। लिखी पत्रिका राम सुहावन, दशरथ खुशी भई अति पावन। भरत शत्रुघ्न अति हर्षाय, मंडप बीच कलश भरवाय। जनक राज की शोभा न्यारी, राम बारात सजी अति प्यारी। गावै सुंदर मंगल नारी, सजे राम जी अवध बिहारी।
पड़ी भंवरिया सात सिया की, बरसे फूल गगन कमला सी। सिया राम की जोड़ी बनाई, लखन के संग में उर्मिलाई, भरत के मन को मांडवी भाई। लौट बारात अवध को आई, सारे नगर में खुशियाँ छाई, मात पिता गुरु चरण निहारा। धन दशरथ राज कुमारा, पुत्र वधुओं को देख कर हर्षाई तीनों मात, आशीर्वाद दे रही रख कर सिर पर हाथ। राजा ने गुरु वशिष्ठ बुलाए, राज तिलक की घड़ी दिखाए, शुभ घड़ी आई है अति प्यारी, राज तिलक की करो तैयारी। सुन के खबर ये प्यारी प्यारी, प्रसन्न हो गई सब नर नारी, मात कौशल्या सुन हर्षाई। कई ने भी खुशी मनाई, कई दासी मंत्राई, कुटिल वचन रानी को सुनाई, मांगो रानी दो वरदान। मात मेरी ये लीजो मान, भरत पुत्र को दीजो सिंहासन, रामचंद्र को भेजो तुम बन। कह कई कहे मैं समझ न पाई, नाती क्या तेरे मन माही। रानी तू है कितनी भोली, तूने अभी न आंखें खोली, राजा बने जो भरत हमारा। काम सफल हो जाए सारा, अब दासी की बात सब गई समझ में आए। कह कई रानी जा पड़ी कोप भवन में जा, महल में जब दशरथ जी आए, कोप भवन कह कई को पाए, बोले राजा मधुर ये वाणी, किया हाल क्यों ऐसा रानी। कह कई कहे वचन भर लीजो, मेरे दो वर अब मुझे दीजो, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। मेरे भरत को बनाओ राजा, राम को 14 बरस बनवासा, सुन के वचन राजा चकराए। गई रानी को समझाए, क्या राम ही तुमको प्यारा, भरत नहीं क्या तुम रकुमारा, राम बने राज अधिकारी। भरत करे क्या चौकीदारी, गति भरत को हमने दीनी, पूर्ण इच्छा तुम्हरी कीनी, राम को तुम बनवास न दीजो, इतनी करुणा मुझ पर कीजो। कह कई बड़ी हटीली माने ना समझाए, राजा ने सुमंत से राम लियो बुलवा। लगी पिताश्री कौन बीमारी, जिसका भय तुमको अति भारी, मात पिता दुख दारुण भारी, अपने सिर सुत ले धारी। तुम ही बताओ मां प्राण से प्यारी, पिता कष्ट का दुख मोहे भारी, क्या अपराध राम से होई। लखन से तुम अपराध योग्य नहीं ताता, जननी जन्म बंधु सुख दाता, क्या सच है हम तुमको बताएं। वरदान थे मैंने पाए, दोनों वर राजा से मांगे, बतलाऊं मैं हुआ क्या आगे, भरत बनेंगे अवध के राजा। पिताश्री पड़े हुए हैं अचेता, राम का व्याकुल हुआ कलेजा,
सुमरे राम जी श्री महेशा, बूझ न पाए उपाय विशेषा। आया होश तो पिता श्री राम ही रहे पुकार, अपने प्राण प्यारे की सूरत रहे निहार। अपने राम का मैं ही दोषी, छाई रंग महल खामोशी, रक्षा करना शिव भंडारी। तुम तो हो बड़ी करुणाधारी, आज्ञा राम ने पिता की पाई, और चरणों में शीश झुकाई, कैकई कंठ विराजी शारदा। दोष नहीं इसमें कोई माता, आज्ञा ले वन चल रघुनाथा, सिया लखन भी चले हैं साथा, तिलक करे कौशल्या माता। कैसी रची ये माया विधाता, रक्षा करो शिव शंकर दाता, विनती करे कौशल्या माता, माँ के चरण छुए लक्ष्मण भ्राता। आशीर्वाद दे सिया सुनीता, राम लखन और जनक दुलारी, रथ में बैठे अवध बिहारी, सुमंत जी ने रथ को हाका। राम सिया जी और लखन हुए नगर से बाहर, छोड़ उन्हें श्री सुमंत जी लौट आए अवध नगर। वर्ष का राम को हो गया वनवास, आए वन में राम जी सिया लखन के साथ। तीनों वन में चलते जाए, कोमल चरण बड़ा दुख पाए, पत्थर से राम चरण टकराए। गंगा तट पर जब वो आए, केवट ने थे चरण धुलाए, चरणामृत पी हुआ उधारा। केवट हुआ भव सागर पारा, चित्रकूट एक वन अति सुंदर, कंद मूल फल जिसके अंदर, बोल सिया से ये श्री रामा। कुछ दिन यही करे विश्रामा, निषाद राज एक राजा वन का, बड़ा श्रद्धालु वो था मन का, राम शरण में वो भी आया। मोक्ष का उसने पाया, उसने सुंदर कुटी बनवाई, पुष्प लता से उसे सजाई, जिसमें सिया और प्रभु राम। राम के वियोग में राजा का हुआ अंत का, नौनिहाल से लौट कर आए भरत तत्काल। शोकायुक्त अवध को पाए, सुमंत सारा हाल सुनाए, भरत का हृदय अति दुख पाए। वचन के कई को सुनाए, मैया तूने क्या ठानी, खो बैठी सुध हो के सयानी, राम मुझे प्राणों से प्यारे। पर तुमने जुल्म गुजारे, मिलने राम से मैं जाऊंगा, उनको लेकर मैं आऊंगा, पास राम के भरत है आए। चरण कमल में शीश झुकाए, पिता श्री हमको छोड़ गए हैं, हमसे नाता तोड़ गए हैं, भाई चलो तुम राज संभालो। कहे पर मिट्टी डालो, बोले राम मैं वचन निभाऊं, 14 वर्ष
दश के बाद ही आओ, प्रिय भरत तुम अवध को जाओ, संस्कार कराओ। प्यारे भाई भरत को समझाए श्री राम, चरण खड़ाऊ ले भरत चले करके प्रणाम। बरसों बीते यही पे रहते, जो भी कष्ट हो हंस कर सहते, लेकिन समय ने बदली चाल। और भक्तों आगे कहा, राक्षसी एक सुपन खाई, वो निर्लजना जरा शर्माई, बोली राम से तुम मन भाए, मेरे हृदय तुम ही समाए। बोले राम मेरी हो गई शादी, बातें करो ना तुम बेफायदी, मन मानी थी करनी चाहिए। लक्ष्मण से नाक कटाई, हर दूषण लड़ने को आए, दोनों बैठे जान गवाए, सूप न खा लंका में आई, हाहाकार मचाई। बोला रावण बहन बताओ, किसने ये हाल किया समझाओ, राम लखन दो वन में आए, संग में सुंदर नारी गाए। दशा देखिए बहन की, क्रोधित हुआ रावण, प्रतिशोध की आग में जल रहा था बदन। रावण ने मारीच बुलाया, सारा किस्सा उन्हें सुनाया, रूप बदल तुम वन को जाओ, मामा मेरा काम बनाओ। बन कर स्वर्ण मृग वो आया, पंचवटी में चक्कर लगाया, मृगिये सीता के मन भाया, श्री राम से उसे मंगाया। बोले राम सुन लक्ष्मण भाई, छोड़ सिया को कहीं न जाए, जब तक मैं वापस ना आऊं, मार के ब्रज को मैं ले आऊं। दूर ले गया हिरण राम को, आया जो था रावण काम को, अंत में राम ने मारा बाण, लक्ष्मण जाओ बोली सीता, संकट में है तुमरे भाता, नहीं माता मैं छोड़ न जाऊं, आज्ञा प्रभु की मैं तो निभाऊं। आपत्ति उनको नहीं, आसक्ति है मात, वो स्वयं भगवान है सारे जगत के नाथ। जान गई मैं नियत तुम्हारी, नहीं प्रभु से प्रीत तुम्हारी, सुनकर मात के कटु वचन, नीचे चले देखा लक्ष्मण। साधु बन कर रावण आया, सीता को रेखा से बाहर बुलाया, ले गया सीता करके हरण, अंगली लंका में रावण। राम लखन कुटिया में आए, वहां पे सीता नहीं वो पाए, करे विलाप श्री रघुराई, ये क्या तुमने किया है भाई। बन बन फिरते सिया खोज में, पता चलाना बहुत रोज में, एक दिन शबरी घर पर आए, झूठे बेर प्रेम से खाए, ब्राह्मण रूप में मिले हनुमाना, श्री राम ने था पहचाना, राम से है सुग्रीव मिलाए, दोनों अपनी व्यथा सुनाए। भयवश मैं तो यहाँ रहूं, सुनो है करुणा निधान, नारी छीन मारे मुझे बाली बड़ा बलवान। राम ने बाली को संघारा, धरती से पाप का भार उतारा, मित्र बने सुग्रीव और राम, समझ गए अब सबके काम,
राजा सुग्रीव अंगद युवराज राम जी बनाए सारे काज सिया सुद लेने हनुमत ख्याए समुद्र लंका में आए रावण पुत्र अक्षय को मारा जला सारी लंका को डारा मात सिया से आज्ञा पाई राम शरण में आए गोसाई अब लंका पर करी चढ़ाई भालू वानरों की फौज बनाई नल और नील ने सेतु बनाया सेना को पार कराया युद्ध हुआ लंका में भारी रावण की बड़ी सेना भारी लक्ष्मण को जब लग गई शक्ति बजरंग लाए संजीवनी बूटी लक्ष्मण जी के प्राण बचे हर्षित भय श्री राम आयुष्मान भव बजरंगी तुमने बनाए काम मेघनाथ को लखन ने मारा राम ने रावण को संहारा रावण बोला जय श्री राम मैं जाता हूँ अब निज धाम होके विजय राम जी आए अवध में खुशी के दीप जलाए राजा बने थे अब रघुराई राम राज है बड़ा सुखदाई धोबी वचन से सिया को त्यागा ऐसे राम प्रजा के राजा सबकी सुनते प्रभु जी राम पूरण करते सबके काम जय जयकार करते नर नारी पूजे जिनको दुनिया सारी करते भक्तों का उद्धार ऐसे प्रभु जी राम अवतार इनका नाम जपे जो प्राणी पावन सुने ये अमृत वाणी वो हो जाए भव से पार उनके